फंसा हुआ है इसमें, इसकी गर्दन। अब निकला है ये रहा। ये है तोते का बच्चा, आराम से इधर बैठा दिया हमने। ये तोते का बच्चा है, अभी बैठाया मैंने। ये बड़ी तेज़ काटा था इसने मेरे हाथ में, मैंने अभी बैठाया इसको। ये रहा मिट्ठू, बड़ा प्यारा लग रहा है लेकिन